किसान दोस्तों, क्या आप जानते हैं, अगर आपके पशु को बार बार खांसी आ रही है तो यह सिर्फ एक बीमारी नहीं बल्कि आपके मुनाफे में नुकसान है। खांसी की वजह से पशु का दूध कम हो जाता है और वो खाना पीना छोड़ देता है। महंगी दवाइयों के साइड इफेक्ट से बचे और अपनाएं आयुर्वेद का भरोसा। पेश है वराह वेट कफ लिक्विड। ये सिर्फ खांसी को दबाता नहीं है बल्कि जड़ से खत्म करता है। इसमें तुलसी, मुलेठी, वसाका, सोंठ और काली मिर्च जैसे शक्तिशाली हर्ब्स का मिश्रण है। ये फेफड़ों में जमी कफ को पिघलाकर बाहर निकालता है और गले की सूजन को कम करता है। चाहे धसका हो या पुरानी खांसी, ये सांस की नली को पूरी तरह साफ कर देता है। ये गाय, भैंस, भेड़ बकरी और यहाँ तक कि पोल्ट्री के लिए भी पूरी तरह सुरक्षित है। ये पशु की इम्यूनिटी यानी रोग से लड़ने की ताकत भी बढ़ाता है। तो देर न करें, अपनी पशु को दे कुदरती सुरक्षा। अभी ऑर्डर करने के लिए विजिट करें www.varahavet.com।